आज हम करेंगे 45,000 रुपए के अंदर एक पीसी बिल्ड। इस पीसी के लिए हम बाय करेंगे एक i5 का 4th Gen जो कि हमें पड़ेगा 6,000 रुपए का। इसके लिए जो मदरबोर्ड लगेगा वो होगा H110 जो कि हमें पड़ेगा 6,000 रुपए का। साथ ही हम यूज करेंगे 16 GB की DDR3 की रैम जो कि हमें पड़ेगी 4,000 रुपए की। 400 वाट की पावर सप्लाई यूज करेंगे जो कि हमें पड़ेगी 4,000 रुपए की। 128 GB की SSD यूज करेंगे, 500 GB की हार्ड ड्राइव यूज करेंगे, ये दोनों हमें पड़ेंगे 5,000 रुपए की। एक सिंपल सा टावर केस यूज करेंगे जो कि हमें पड़ेगा 2,000 रुपए का। ये सब कुछ हमें पड़ेगा 27,000 रुपीज का। बाकी पीछे बचा 17,000 रुपीज। उसके अंदर हम बाय करेंगे एक GTX 962 GB। अगर आपको ये बाय नहीं करना तो आप बाय कर सकते हैं RX 570 4GB। इसी तरह की बहुत सारी पीसी बिल्ड मेरे YouTube के ऊपर अवेलेबल हैं, आप जाके देख सकते हैं और सब्सक्राइब करना मत भूलना।